तुला उनके घर की घंटी बजाया। हाँ चल। अबे भाग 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 भाग, अबे भाग। अरे क्या हुआ, कहाँ भागे जा रहे हो? अरे वो घंटी बजा के भागे है ना। कौन से, ये वाले घर में? हाँ हाँ। अरे वहाँ तो कोई रहता ही नहीं है, ताला लगा है चाबी वाला। तो घंटी बजाओ, भागने की क्या जरूरत है? अच्छा हाँ चलो आओ दिखाए। ओ, बजाओ बजाओ, यहाँ खड़े हैं, बजाओ बजाओ, हम यहाँ खड़े हैं।